ये देश एक है। इन सड़कों पे लाखों लोगों से मिला हूँ, सारे के सारे एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं। Just like a football team or a cricket team, India is also a team. India's success is based on all our people. देश का आम नागरिक, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, किसी भी जात का हो, वो एक दूसरे से प्यार करता है, मोहब्बत करता है, एक दूसरे की इज्जत करता है। और ये हजारों साल से इस देश की सच्चाई है। प्यार से ये देश मिलकर एक साथ रहा है। The object of my love had suddenly revealed herself. My beloved Bharat Mata was not a land. It wasn't a set of ideas. It wasn't a particular culture, history or religion. It was the voice of every single Indian, no matter how weak or strong. हमारी जिम्मेदारी जनता के साथ खड़े होने की। हमारा फोकस